Hello friends, how are you? Welcome to Japan Study Center. Today we are going to see the chapter of geography. And what is our topic today? A growing production and consumption of electricity here. There is a most important point here, growing production and consumption of electricity here. Electricity is the most convincing and vestalized for energy here. Vestalized energy for here when coal, petroleum and natural gas are used for generating electricity. It is a call of thermal energy and power generated from the running water is known as the water power. You know that there is a most important point here. When a coal, petroleum and natural gas are used for generating electricity, it is called a thermal energy. But power generated from the running water is known as the water power, or also called to hydroelectricity or hydropower. Yet another way of generating electricity is through the nuclear fusion and from atomic minerals. This energy is termed as nuclear power. It is also a thermal energy, but from a different source and need a highly developed technology here. In 1947, the per capita ability of electrical energy in India was low as a 2.4 kilowatt of hours. By 1995-96, the per capita consumption of domestic power was of 53 kilowatt here. There is a most important here is a very increasing here, 2.4 and 53. There is a most important here. Depth there was a improvement. This is a very low compared to the many other countries of the world. India is a country about 6 lakh villages. There is a most important. India is a country about 6 lakh villages. And in the 1947, hardly 300 villages had electricity. There is a most important point here. In the 1947, only here 300 villages had electricity. But today here 6 lakh villages here. Now it has reached to the more than 5 lakh villages. This become possible because we have an increasing of production of electricity by about 85 times between 1947 to 2005. The installed power generation capacity in the country has increased from 1,400 megawatt in 1947 to be a. There is the most important year, 1,18,419.08 megawatt only. And 31 March 2000, and this is a compare of 80,902.4 megawatt is thermal and 30,935.63 is a megawatt of hydro. And here is 3,911, there is a 01, there is a megawatt, there is a hydro power. But wind here are 2,770 megawatt of nuclear. There is a most important here distribution of megawatt and production of a megawatt here comparison for each other. Now let us have a look at the actually a generation of electricity over these 5 decades. The total energy produced in 1950 to 51 was 6.6 billion kilowatt hour. By the 1995 or 96, this is a figure is a rose of 415 billion kilowatt here. And out of this overall figure, the break up to the 380 billion kilowatt is available is the remaining amount of 35 billion kilowatt standing under their head of non-utilities. The production of the hydroelectricity is in 1950 to 51 was 2.5 billion kilowatt. It rose to 72.5 billion kilowatt in the 45 years in why there are 95 in the 96. The production of thermal power was not a much different from that the hydro power in the 1950 to 51. When it was a 2.6 billion kilowatt, this is a more than for a time the rest share of hydroelectricity here. And the share of nuclear energy is almost insignificant to be overall production of electricity here. Here show the most important a map here. India thermal power plant here. There is a most important site
on your screen that the maximum area is a production of thermal power plant here, and the nuclear power plant is a something is a some area only. There are mainly are Uttar Pradesh, and there are show on here there is a Rajasthan side, and also is a Gujarat, and there is a Maharashtra also. There is a most important nuclear power plants are some state only, and thermal power plant is a maximum the all India. There is a most important show on your screen. यहाँ पर जो हमारे समक्ष आया है विद्युत का बढ़ता उत्पादन एवं उपभोग. देखिए कहते हैं विद्युत ऐसा चीज है जिसके बिना आज इंसान अपनी जीवन की कल्पना तक भी नहीं कर सकता. कहते हैं बिजली के बिना तो उनका जीवन ही एक अधूरा सा लगता है, क्योंकि जैसे ही हम घर में प्रवेश करते हैं विद्युत का जो है संचरण कर देते हैं, और यही जीवन को जो है आसान भी बनाया है तो बहुत ही दुष्कर्म जो है जीवन को भी बना दिया है. क्योंकि जो व्यक्ति विद्युत का अधिक उपयोग करते हैं संभवतः है कि उनका जीवन जो है बहुत ही मुश्किलों से गुजर रहा है. विद्युत का बढ़ता उत्पादन उपभोग इसी बात की ओर संकेत कर रहा है, और ये बात बहुत ही महत्वपूर्ण उन सभी व्यक्तियों के लिए रहता है जो बिजलियों का जो है धड़ल्ले से उपयोग कर रहे हैं. इवन कि आज सरकार भी आंख बंद करके जो है बिजली को जो है सस्ता और फ्री करने के जो है फिराक में लगे हुए हैं. आने वाला समय में जो है बहुत ही मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि कहते हैं विद्युत उत्पादन करना बहुत ही दुष्कर्म कार्य है, और बहुत से जो है इसमें एनर्जी खर्च होती है, और इसको फ्री कर देना कहीं भी समझदारी का जो है परिचालक नहीं हो सकता है, और इस बात पर सरकार को एनालाइज करने की आवश्यकता है और जानने की. कहते हैं इसी के अंतर्गत हमारा ये टॉपिक जो आया है विद्युत का बढ़ता उत्पादन एवं उपभोग. कहते हैं विद्युत ऊर्जा का बहुमुखी एवं सुविधाजनक रूप है. जब विद्युत के उत्पादन में कोयला, पेट्रोल अथवा प्राकृतिक गैस का उपयोग होता है, तो इसमें देखिए कोयला, पेट्रोलियम. कहते हैं इसमें कोयला, पेट्रोलियम जो है एक समाप्त होने वाला संसाधन है जिसमें विद्युत उत्पादन के लिए उपयोग किया जाता है, लेकिन कुछ प्राकृतिक संसाधन भी है जो सदैव चलते ही रहेंगे, तब इसे हम ताप विद्युत कहते हैं. जब कोयला, पेट्रोल और प्राकृतिक गैस के द्वारा उत्पन्न किए जाते हैं तब इसका नाम जो हम क्या देते हैं, ताप विद्युत कहते हैं. प्रभावमय जल स्रोतों से उत्पन्न शक्ति को हम जल शक्ति या विद्युत जल जो है विद्युत कहते हैं. आपको पता है कि जो भाखड़ा लंगर बांध बनाई गई है वो जो है चलता हुआ जल से जो है विद्युत उत्पादन की जाती है, और ऐसे विद्युत उत्पादन को हम क्या कहते हैं, जल शक्ति या जल विद्युत कहते हैं. इसके अतिरिक्त अगर विद्युत उत्पादन जो है खनिज के विघटन से भी किया जा सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि इसके जो है विद्युत के जो है अपघटन से भी किया जा सकता है, यानी आणविक खनिजों के विघटन से भी विद्युत का उत्पादन किया जा सकता है, जिसे हम परमाणु बिजली कहते हैं. और परमाणु बिजली जो है आज के समय बहुत ही चलन में है, और ये खतरनाक भी आने वाले समय में हो सकता है. यह भी ताप विद्युत का ही एक रूप है, परंतु इसका स्रोत भिन्न है तथा इसके लिए उच्च विकसित तकनीक की आवश्यकता होती है. इसलिए जो है परमाणु बिजली का बहुत ही कम उपयोग किया जाता है भारत में. कहते हैं विदेशों में बहुत ही इसका उपयोग किया जाता है, लेकिन भारत में अभी कुछ ही क्षेत्रों में जो है परमाणु बिजली का उत्पादन की जा रही है. भारत में सन 1947 में प्रति व्यक्ति बिजली की जो उपभोक्ता मात्र 2.4 किलोवाट प्रति घंटे थी. यानी आप समझ सकते हो कि 1947 में जो है बिजली की जो खपत थी बहुत ही कम थी, लेकिन यही जो 1995 से 96 के अंतराल में देखें तो बढ़ के जो हो गया 53 किलोवाट प्रति घंटे हो गई. आप इस देखिए कंजप्शन कितना अधिक जो है बढ़ गया कुछ ही समय में. अगर हम 2022 तक बात करें या 23 तक बात करें तो इसकी कंजप्शन जो है बहुत काफ़ी अधिक हो गई होगी. व्यापक सुधार एवं उत्पादन के बावजूद भी बिजली की प्रति व्यक्ति उपलब्धता विश्व के बहुत से देशों की तुलना में काफ़ी कम है. कहते हैं भारत में अभी भी कम है अगर दूसरे देशों के साथ हम तुलना करें तो, लेकिन कहते हैं वो दिन दूर नहीं है जब भारत जो है नंबर वन जो होगा बिजली जो है कंजप्शन में बन जाएगा. क्योंकि लोग आज क्या कर रहे हैं आप देखते ही होंगे कि हर जगह जो है विद्युत का जो है बेकार यूज़ कर रहे हैं, यानी जहां पर उपयोग नहीं है वहां पर भी उपयोग कर रहे हैं, और ऐसे ही बिजली को चलता हुआ छोड़ देते हैं. और ये सब कारण कुछ सरकार की नीतियों के कारण हुआ है. सरकार ने बिजली फ्री किया है, उनको ये भय रहती नहीं है कि बिजली के बिल आएंगे, और वो धड़ल्ले से जो है उसका गलत उपयोग कर रहे हैं. और देखा जाए तो ये बहुत ही जो है विकट समस्या है, और इस समस्या को जो है सरकार को समाधान करने की अभी ज़रूरत है. भारत में लगभग देखा जाए तो 600,000 गांव हैं, और कहते हैं 1947 में जो मुश्किल से ही था 300 गांव ही बिजली उपलब्ध थी. आप समझ सकते हो कि भारत में जो है
6 लाख गांव हैं, लेकिन 1947 में मुश्किल से अगर देखा जाए तो 300 गांव में ही बिजली उपलब्ध होती थी, और आज बिजली करीब 5 लाख गांव में उपलब्ध है। और यह इसलिए संभव हो पाया सका है क्योंकि 1947 से 2005 तक के अंतराल में बिजली उत्पादन में जो है 85 गुना की अभिवृद्धि हुई है। यानी देखा जाए तो बिजली उत्पादन में काफ़ी जो है बढ़ोतरी किया गया है, और कुल स्थापित उत्पादन क्षमता जो 1947 में लगभग 1400 मेगावाट वाट थी, आज बढ़कर देखा जाए 31 मार्च 2005 तक तो देखा जाए तो इसकी बहुत है, यानी 1,18,419.509 किलोवाट हो गया है। तो आप समझ सकते हो कि कितना जो है यहाँ जो है डिफरेंस देखने को मिल रहा है, 1,18,000, और यहाँ 1947 में देखा जाए सिर्फ 1,400 ही मेगावाट बिजली का जो है उत्पादन की जाती थी, और इससे में जो है 80,902.45 मेगावाट जो है ताप विद्युत है, यानी ताप विद्युत के द्वारा उत्पादन की जाती है। उसी के उपरांत अगर हम देखें तो यहाँ पर 30,935.63 मेगावाट जो है जल विद्युत के द्वारा उत्पन्न की जाती है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर देखें आगे तो 3,811.04 मेगावाट जो है पवन ऊर्जा के द्वारा उत्पन्न की जा रही है, और 2,770 मेगावाट जो है आणविक विद्युत बिजली शामिल है। तो आप समझ सकते हो कि सबसे अधिक जो है विद्युत ताप विद्युत के द्वारा उपयोग किया जा रहा है, उत्पादन किया जा रहा है, तो इस बात से हम जो है अनभिज्ञ नहीं रह सकते। आइए हम सब देखें कि जो है विगत 5 दशकों में जो है विद्युत की वास्तविक उत्पादन कैसे रहा है। कहते हैं 1950 से 1951 में कुल विद्युत जो विद्युत उत्पादन जो था 6.6 अरब किलोवाट था, जो 1995 से 1996 तक बढ़कर 415 अरब किलोवाट हो गया। अब देखिए 6.6 अरब किलोवाट और कहाँ 415 अरब किलोवाट हो गया, तो देखा जाए तो काफ़ी वृद्धि हुई है, और इसमें से जो है 380 अरब किलोवाट ही विस्तृत जानकारी हमें उपलब्ध है, बाकी के 35 किलोवाट उपयोग के लिए नहीं है शीर्ष में अंकित थे। जल विद्युत का उत्पादन जो 1950 से 1951 में देखा जाए 2.5 अरब किलोवाट था, परंतु 45 वर्षों में यह बढ़कर जो है 72.5 अरब किलोवाट हो गया, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण बात को दर्शा रहा है, और 1995-96 तक इसको और भी बढ़ा। इसी प्रकार जो अगर ताप विद्युत का उत्पादन भी जो है जल विद्युत उत्पादन से कई ज़्यादा भिन्न था। कहते ताप विद्युत उत्पादन जो है 1950 से 1951 में जो है 2.6 अरब किलोवाट था, और यह वर्तमान जल विद्युत उत्पादन की तुलना में 4 गुना से भी अधिक है, और इस अवधि में जो है आणविक विद्युत ऊर्जा उत्पादन का कुल उत्पादन का स्थान जो है नग्न था। यानी देखा जाए तो ये जो है बढ़ता ही चला जा रहा है, और आने वाला समय में जो है हमें न्यूक्लियर पावर का ही उपयोग करना पड़ेगा। जैसे समय पैदा हो रहा है लग तो यही रहा है कि हम जो है जो प्राकृतिक चीज़ों का उपयोग कर रहे हैं विद्युत उत्पादन में, हमें लगता है कि वो कम पड़ जाएगा, और हो सकता है कि हम परमाणु का भी सहारा लें, तो ये काफ़ी विकट समस्या जो है खड़ी होने वाली है आने वाला समय में। अगर व्यक्ति जो है आज भी नहीं समझे नहीं सोचे तो इस पर जो है आने वाला समय में बहुत ही विकट समस्या पैदा हो सकती है। चलिए देखते हैं मैप में कि मैप में इस क्षेत्रों को किस रूप से प्रदर्शित किया गया है। यहाँ पर जो आपके समक्ष जो मैप आया है आप देख सकते हो कि भारत ताप विद्युत गृह किस प्रकार से यहाँ विस्थापित की गई है। देखा जाए तो पूरे भारत में जो है ताप विद्युत गृह जो है उपलब्ध है, हर क्षेत्र में आपको दिख रहा होगा, ठीक है, ताप विद्युत गृह जो है हर एक क्षेत्र में आपको नजर आ रहा होगा। वहीं परमाणु विद्युत गृह की बात करें जो है कल्पक्कम में दिख रहा होगा आपको, कल्पक्कम में है, दूसरा जो है तारापुर में स्थापित की गई है, और एक दूसरा जो है ककापाड़ा में की गई है, और जो आगे है कोटा में की गई है, वही नरेडा में भी आपको नज़र आ रहा होगा। तो कहते हैं कुछ ही क्षेत्रों में जो है परमाणु विद्युत गृह बनाया गया है, तो इसमें गिना चुना 5 ही 6 है जो बनाया गया है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है कि आज जो है परमाणु विद्युत गृह का हम अधिक उपयोग नहीं कर रहे हैं, लेकिन आने वाला समय में जो आप ताप विद्युत गृह दिख रहा है वहाँ पर जो है आपको परमाणु विद्युत गृह दिखेगा, क्योंकि जिस प्रकार उपयोग कर रहे हैं और इसमें जो उपयोग भी जो हो रहा है विवेकहीन हो रहा है, अगर उसको ढंग से उपयोग ना किया गया तो आने वाला समय में मैप का भी जो दृश्य है वो भी बदल जाएगा। तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण
बात है समझदारी दिखाने की और सरकार को जो है विवेकपूर्ण फैसला लेने की। अगर विवेकपूर्ण फैसला नहीं लेंगे तो जनरल सी बात है कि लोग भी इस बात को नहीं समझेंगे और लोग भी इसका गलत अनुसरण ही करेंगे, क्योंकि कहते हैं कोई भी फ्री चीज़ का जो है लोग सही से कदर नहीं करते हैं। और बहुत ही विडम्बना बड़ी बात यहाँ पर है, क्योंकि भारत में आपको ये बात पता ही होगा कि यहाँ अशिक्षित लोगों की संख्या अधिक है और लोग जो है यहाँ विवेकपूर्ण इस्तेमाल कभी नहीं करते हैं। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात रखता है सरकार के लिए भी और हम लोगों के लिए भी कि हमें बिजली को बचाना है, नहीं तो आने वाला समय में हमें कोई और विकल्प ढूंढना पड़ सकता है और वो विकल्प हमारे लिए खतरनाक ही रहेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है।